أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نورا قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني بالقاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصحره وبسيه سيد الأتقياء والأتقياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين ما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين صدق الله العلي العظيم صلوات سلسلہ مجالس آج ساتویں مجلس ہے اس عنوان سے زندگانی اہل بیت کربلا کے بعد ہم نے پہلی مجلس میں 4 نومبر کو جناب زینب الکبریٰ سے متعلق اس کے بعد پھر چوتھے امام سے لے کے آج نویں امام علیہ السلام آئمہ کی زندگی کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. آئمہ علیہ السلام ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں جب خلق کیا تھا وہ اس وقت اللہ کے نمائندے تھے, بنایا ہی ایسا تھا, علم لدنی کے مالک ہیں, عصمت کبریٰ کے مالک ہیں. امام وقت ولادت سے امام ہوتا ہے, یہ درجہ اقتصابی نہیں ہے, تحصیلی نہیں ہے, انسان حاصل نہیں کر سکتا, بلکہ یہ اللہ کی طرف سے موہبتی درجہ ہے, وہبی ہے, تحصیلی نہیں ہے. یعنی انسان یہ سنے کہ 1000 رکعت میں بھی آج سے پڑھنا شروع کر دوں گا, پورے سال روزے رکھتا رہوں گا, تب بھی انسان اگر کر بھی لے تب بھی حضرت علی نہیں بن سکتا. عبادتیں بڑھا دینے سے انسان امام نہیں بنتا. امام اللہ کی طرف سے نمائندہ الہی ہے, جس طرح سے نبی ایک نمائندہ الہی ہے. اب نبی امام علیہ السلام کی زندگی میں ایک نیا باب رقم ہو رہا تھا امامت میں, اسلام میں, کیونکہ ٹھیک ہے ابتدا سے امام امام ہیں علم کی وجہ سے, عصمت کی وجہ سے, لیکن منصب امامت یعنی ایک امام کے طور پہ 7 برس کے سن میں ایک امام کو پیش کیا جا رہا تھا کہ یہ 7 برس کے ہیں, نماز جماعت پڑھانے کے لیے تو بالغ ہونا شرط ہے, لیکن یہ امام وقت ہے, حجت خدا ہے, یہ 7 برس کے سن میں بھی امام وقت ہے, معصوم ہے, اللہ کا نمائندہ ہے. اب بہت سے لوگوں کے لیے بات ہضم کرنا بڑا مشکل تھا, ایک نئی چیز تھی. تو جب آج امام علیہ السلام کی شہادت ہوئی تو بہت سے لوگ اعتراض کرنے لگے, کہا بھی اگلے امام کون ہے, کہا بھی امام کے ہاں 7 امام 8 امام علیہ السلام کے ہاں جو ولادت ہوئی بیٹے ہیں اور وہ اس وقت 7 برس کے ہیں, وہ امام وقت ہیں. تو حضرت فضل ابن شہزان کے ہاں ایک جلسہ ہو رہا تھا مؤمنین کا, سب ایک دوسرے سے کہنے لگے, کہا بھائی یہ بات تو چھوڑو کہ اس وقت امام کون ہے, جب تک یہ بچہ جوان ہوگا یہ سوچو کہ اس کی نیابت کون کرے گا جب تک یہ بچہ جوان ہو جائے. تو جناب فضل ابن شہزان کہتے ہیں کہ سب نے ایک مرتبہ اس کو پکڑ لیا, کہا کہ اور گربان اس کا پکڑنے لگے, گلا دبانے لگے کہ ہم تو سمجھتے تھے تم مومن ہو, آج پتہ چلا کہ تمہارا تو عقیدہ ہی درست نہیں ہے, کہ تمہیں اندازہ ہی نہیں ہے, ادراک ہی نہیں ہے کہ امام امام ہوتا ہے. تو حضرات یہ جب اپنے ہاں بحثیں ہو رہی تھی, کیونکہ معرفت کی بہت سے لوگوں میں کمی تھی,
तो उस मुआशरे में ये बहसें शुरू हो गई थी और सब लोग कह रहे थे कि एक बच्चा इमाम कैसे हो सकता है। बात वादे हो रही सबके लिए? मेरी आवाज़ ज़्यादा से तो नहीं कर रही, सब लोग तवज्जो है लोगों की वजह से। तो उस वक्त एक बहस शुरू हो गई कि आया ये एक 7 बरस का बच्चा इमाम हो सकता है या नहीं हो सकता। अब सबके सब बहसें करने लगे और चीमी गोइयाँ हो रही थी बगदाद के अंदर और हर जगह पूरे इराक में, ईरान में, मदीने वगैरह के अंदर। और उस ज़माने में जो खलीफा था वो मामून था, जो 8वें इमाम के ज़माने में था। तो एक मरतबा उसने भी सुना, लेकिन बहरहाल उसने कभी गौर नहीं किया। उसने कहा भी तो बच्चा है, देखा जाएगा जब जवान होगा। एक जगह से गुजर रहा था शिकार के लिए। इमाम की जो कातिल होती है ना, उन पर जन्नत हराम हो जाती है, नबी और आइम्मा के कातिलीन के ऊपर। और मैं बहरहाल इसकी बहस में नहीं जाना चाहता। तो उसको सुकून नहीं मिलता था क्योंकि उसने 8वें इमाम को जहर दे दिया था। अब उसको उलमा ने, उस जमाने के हुक्मा ने कहा कि तुम शिकार पे चले जाया करो, सुकून मिल जाएगा। वो शिकार पे चला जाया करता था। तो एक मरतबा बगदाद से बाहर जाने लगा था तो सारे बच्चे खड़े खेल रहे थे। एक मरतबा सिपाहियों ने ऐलान करना शुरू किया कि बादशाह सलामत आ रहे हैं, सब बच्चे मुअद्दब खड़े हो जाएं। लोग सब भागने लगे, फरार करने लगे, बच्चे भागने लगे, बच्चे बहुत ज़्यादा जल्दी डर जाते हैं। तो मामून की एक मरतबा सवारी आने लगी, सारे लोग भाग रहे थे, देखा कि एक बच्चा बड़ी मतानत के साथ, बड़े इफ्तिखार के साथ सर बुलंद किए खड़ा है और वो फरार करना नहीं चाह रहा। मालूम होता है ये किसी हैदर कर्रार की नस्ल से है। तो एक मरतबा उसने सवाल किया, कहा कि बरखुदार सब बच्चे फरार कर रहे हैं, सब भाग रहे हैं, आपने फरार क्यों नहीं किया? तो इमाम, देखिए इमाम क्या होता है, मैं ये पेश करना चाह रहा हूँ। तो फौरन नवे इमाम अलैहिस्सलाम ने, इमाम नहुम ने जवाब दिया, कहा कि देखो मैं 3 वजह से नहीं भागा। एक, क्योंकि मेरे यहाँ खड़े होने से तुम्हारा रास्ता नहीं रुक रहा, और दूसरे मैं कोई मुजरिम नहीं हूं कि भागूं, और तीसरे मुझे तुमसे हुस्न ज़न है कि तुम मासूमीन को कत्ल नहीं करते होगे, या तुमने ऐसा भी कर दिया। जैसे इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा वो समझ गया ये बच्चा आम बच्चा नहीं है। उसने फौरन सवाल किया, कहा कि आप कौन हैं? कहा मेरा नाम मोहम्मद है और मैं अली इब्ने मूसा रजा का बेटा हूं। सलाम अलैकुम। अब उसे ताजुब होने लगा। अब बहरहाल शिकार पे जा रहा था, उसने शिकार के ऊपर क्या किया कि एक दुर्राज को देखा, एक परिंदे को देखा, जैसे तीतर होता है, जो उड़ रहा था, बहरहाल खूबसूरत परिंदा है। उसने अपने उकाब को उसके पीछे उड़ा दिया, कहा कि जाएगा ये उकाब अभी थोड़ी देर में परिंदे को ले आएगा। जब वो उकाब गया ना, तो कुछ देर बाद, बहुत देर बाद वापस आया, आंखों से ओझल हो गया। जब वापस आया तो उस उकाब की चोंच में एक छोटी सी मछली थी। तो उसने कहा कि भाई उकाब गया परिंदे के पीछे था, यहाँ कोई दूर और नज़दीक कोई दरिया भी नहीं है, ये मछली कहाँ से लेके आया है? ताज्जुब करने लगा। कहा अच्छा ठीक है, जब हम वापस जाएंगे ना वतन बगदाद, तो वहाँ पे मेरे अजायब घर में इस मछली को रख देना, इसके नीचे लिख देना, इस मछली के नीचे कि ये वो मछली है जो मामून रशीद खलीफा का उकाब दरिया से नहीं बल्कि हवा से वापस लेके आया। अब पूरे रास्ते यही सोचता रहा कि ये मछली हवा में आई कैसे। जैसे वापस बगदाद पहुँचा, दोबारा सिपाहियों ने ऐलान किया, अदब के साथ खड़े हो जाओ, बादशाह सलामत आ रहे हैं। सारे बच्चे भागने लगे, देखा दोबारा वो बच्चा खड़ा है, एक बकरी को सिंह से पकड़ के, कान से पकड़ के बार बार कहता है उस जुद लिल्लाह, अल्लाह का सजदा कर। जैसे दिखा ना मामून ने, कहा इस बच्चे के चेहरे पे बहुत सी जलाल है। कहा कि बरखुदार क्या कर रहे हैं आप, जानवरों से खेल रहे हैं? कहा इमाम ने फौरन कुरान की आयत पढ़ी, कहा कि वमा खुलकना लिल्लाह वलिल्लाहि, हमें खेलने कूदने के लिए खल्क नहीं किया गया है। तो कहा फिर आप बकरी के साथ क्या कर रहे हैं? कहा कि सरकश जानवरों को खुदा का सजदा करवाना हमारे बचपने का खेल है। तो उसने कहा कि क्यों आप ऐसे सजदा करवा रहे हैं, क्या आप नमाज पढ़ते हैं? इमाम ने कहा हाँ मैं नमाज पढ़ता हूँ। तो कहा क्यों आप नमाज पढ़ते हैं, आप पे तो नमाज वाजिब नहीं है, आप तो अभी बहुत छोटे हैं। इमाम ने कहा जब ये मालूम हो ना कि नमाज वाजिब है तो फिर वाजिब है। यानी इमाम ने इजहार करना चाहा कि इल्म इमामत कुछ और है। कहा जब ये मालूम है कि वाजिब है तो फिर वाजिब है। फिर इमाम ने साथ ही एक बचपने का जवाब दिया ताकि ज्यादा मुताज्जिब ना हो, बचपना है लेकिन इस्मत कुबरा का दर्जा है। इमाम ने कहा मैं इसलिए नमाज जरूर पढ़ता हूँ क्योंकि मैंने देखा है कि मेरी वालदा जब खाना बनाने लगती हैं, लकड़ी को आग लगाती है ना, तो बड़ी लकड़ियों को आग नहीं पकड़ती, छोटी लकड़ियाँ पहले जली जाती हैं, जब वो जल जाती हैं ना तो फिर बड़ी लकड़ियों को डाला जाता है। तो मैंने ये सोचा कि क्योंकि अल्लाह तुझ जैसी बड़ी लकड़ी को जब जहन्नम में डालेगा तो छोटी छोटी लकड़ियों से पहले तैयार करेगा आग को। उसको ताज्जुब हुआ, उसने कहा कि इस बच्चे को ये कैसे मालूम है कि मेरा अंजाम क्या होने वाला है। उसने फौरन अपनी जेब में हाथ डाला और छुपाने के बाद वो मछली इमाम के सामने कर दी। जानता था जैसे बच्चों के साथ खेल खेला जाता है, बताइए मेरी मुट्ठी में क्या है। कहा बताइए मेरे हाथ में क्या है। इमाम ने कहा बादशाह शिकारों पे जाते हैं और जब अपने औकाब को किसी दुर्रात के पीछे भेज देते हैं,
जो अल्लाह ने बाज़ुकात दरियाओं समंदरों में भंवर चलाए होते हैं, छोटी मछलियां ताब ना लाते हुए उस पानी के रुख पे हवा में उड़ जाती हैं। जब ओकाब दुर्रात के बजाय मछली को देखते हैं तो दुर्रात को छोड़ के मछली वापस ले आते हैं, और बादशाह जब मछली को देखते हैं तो ताज्जुब करने लगते हैं और आके ज़ुर्रियत रसूल खुदा का इम्तिहान लेने लग जाते हैं। आपने गौर फरमाया ना, एक बचपना है लेकिन इमामत का दर्जा है। तो इमाम ने कहा कि ना ना मेरे मनसब के खिलाफ बात हो ना बचपने के खिलाफ बात हो। इस अंदाज से जवाब दिया कि फौरन मामून ने कुरान की आयत को पढ़ा के अल्लाह आलम है तो यह जालो रिसालता, अल्लाह बेहतर जानता है उसे अपना नुमाइंदा किसे बनाना है, किसको नबी होना चाहिए, किसे इमाम होना चाहिए। जब उसने यह आयत पढ़ी, अब उसने कहा कि इस बच्चे के मुतालिक मालूम करो। कहा कि ये बच्चा खानदान अहले बैत से है। कहा कि ठीक है, मैं अपनी बेटी किससे शादी करना चाहता हूँ। अब सारे के सारे बनी अब्बास कहने लगे कि बच्चे से तुम शहजादी की शादी कर रहे हो, तुम्हें ताज्जुब नहीं है? क्या नहीं, ये बच्चा नहीं है, ये कायनात का मालिक है। वो दुश्मन था लेकिन उसे मारफत हो गई थी, लेकिन बहरहाल कातिल इमाम था। इसलिए नहीं था कि वो इमाम से हमदर्दी रखता था, इसलिए चाहता था कि इमामत उसके तहत शुआ आ जाए, वो इमामत के ऊपर एक पहरे बिठा दे। कहा कि मैं अपनी बेटी की शादी करना चाहता हूँ। सारे के सारे बनी अब्बास जमा हुए, कहा कि नहीं, ये शादी नहीं हो सकती क्योंकि ये बच्चा है। तो उसने कहा कि ठीक है, तुम अपने सबसे जो बड़े इस वक्त काबिल उलमा हैं उनको जमा कर लो, इस बच्चे का इम्तिहान ले लो। अगर ये इम्तिहान में कामयाब हो जाए तो समझ लो ये बच्चा नहीं है, अगर नाकाम हो तो फिर बच्चा है। कहा ठीक है, हमारे इस दौर में जो सबसे काबिल आलिम दीन है उसका नाम है यहिया इब्न अख्तम, वो सबसे काबिल है, वो सबसे बारिस है, वो इस वक्त का सबसे बड़ा मुफ्ती है, उसको बुला लिया जाए। एक मरतबा इमाम से कहा कि आपके लिए तख्त लगवा दिया जाए। इमाम ने कहा नहीं, मैं तख्त पर बैठना पसंद नहीं करता क्योंकि हमारे जद रसूल खुदा ने मिंबर को दिया है, मेरे लिए मेंबर लगवा दो। इमाम के लिए मेंबर लगवाया गया, एक सात आठ बरस का बच्चा। अब सारे का सारा मजमा देखने लगा कि बच्चे का मनाजरा है, सात बरस के बच्चे का सत्तर बरस के यहिया इब्न अख्तम के साथ मनाजरा है। सारा शहर उमड़ के आने लगा, लोग जमा होने लग गए। एक मरतबा यहिया इब्न अख्तम आया, उसने कहा मेरा मनाजरा किसके साथ है? कहा इस बच्चे के साथ है। तो उसने कहा अच्छा, बरखुरदार पहला सवाल तुम करोगे, पहला सवाल मैं कर लूँ? इमाम ने कहा चाहे तो तू पहला सवाल कर ले, चाहे तो मैं पहला सवाल कर लेता हूँ। कहा अच्छा, इतना खुद एतमादी है इस बच्चे को, इतना कॉन्फिडेंट है ये बच्चा कि चाहे तो मैं सवाल कर लूँ तो चाहे ये सवाल कर लेगा, अच्छा फिर पहला सवाल मैं करता हूँ। यहिया इब्न अख्तम ने सोचना शुरू किया, उसने कहा जो हमारे फिक्ह में सबसे मुश्किल बाब है ना, वो हज का बाब है, और हज में जो सबसे मुश्किल है वो कफ़ारात है। 24 चीज़ें जब इंसान अहराम बांध देता है ना, हज का दो कपड़े बांध लेता है, तो 24 चीज़ें 25 चीज़ें हराम हो जाती हैं। उन्हें कहते हैं तुरुक, शिकार करना हराम हो जाता है, आईना देखना हराम हो जाता है, बहुत सी चीज़ें हराम हो जाती हैं। तो उसने कहा ठीक है भाई, सबसे मुश्किल काम है। तो उसने कहा ठीक है। कहा बरखुरदार ये बताओ कि अगर कोई मुहरिम हो, उसने अहराम बांधा हुआ हो और वो शिकार कर ले, तो बताओ उस शिकार का कफारा क्या है? अब सारा मजमा बहुत परेशान हुआ, उन्होंने सोचा इतना सा बच्चा, अब ये कहाँ से कफारा बताएगा कि हज का अहराम जो है, अगर कोई अहराम बांधे हुए और वो शिकार कर ले तो कैसे उसको मालूम? इतने से बच्चे को क्या मालूम है, तो हम सब बड़े हैं, हमें नहीं मालूम कि कफारा क्या होता है। इमाम ने कहा तू अपने पहले सवाल को दुरुस्त कर, तेरा सवाल नाकिस है। इमाम ने कहा तेरा सवाल नाकिस है। उसने कहा क्या मतलब, सवाल नाकिस कैसे है? वाज़ह सी बात है, मुहर्रम पे शिकार हराम है, अगर शिकार कर ले अहराम की हालत में तो उसको कफारा क्या है, इसमें नाकिस होने की क्या बात है? इमाम ने कहा कि मुझे पहले ये बता, जो उसने अहराम बांधा था वो हज का अहराम था या उम्रे का था? जिसने अहराम बांधा था वो बालिग था या नाबालिग था? उसने शिकार हरम में किया था या हरम से बाहर किया था? जानवर का शिकार किया था या परिंदे का किया था? परिंदा छोटा था या बड़ा था? वो मसला पहले से जानता था कि हराम है या मसला जानता ही नहीं था? पहली मर्तबा शिकार किया था या पहले भी कर चुका था? आया शिकार करने के बाद शर्मिंदा था या नहीं, दोबारा मुसिर था? पता नहीं ताज्जुब है या नहीं है। क्या ये बताओ कि जब उसने ये सारे के सारे देख लिए थे मसाइल, तो उसको कोई बताने वाला था रात के वक्त शिकार किया था या दिन में शिकार किया था? इमाम ने उसके एक सवाल से 13 सवालात निकाले, बता अब तेरा सवाल क्या है? जब उसने इतने सवालात सुने ना, उसने कहा मुझे कुछ मालूम नहीं, मेरा सवाल क्या है? अब आप बताइए कि इनमें सबका अलग अलग से कफारा क्या? हजरत शिया सुन्नी सारे के सारे फिका के अंदर ये जो 13 अलग अलग से इमाम ने मसाल बताए हैं ना, कि कहां पे गाय है, कहां बकरी है, कहां दो बकरियां हैं, कहां सिर्फ इस्तिग़फ़ार है, ये सारे कफारात
एक 7 बरस के बच्चे इमाम मोहम्मद तकी ने बता है। आपने गौर फरमाया तो उसमें सारे का सारा दरबार कहने लगा, कहा कि वाकई ये बच्चा हुज्जत खुदा है, ये तो आम बच्चा ही नहीं है। इमाम ने कहा नहीं, ये तो सिर्फ इसका सवाल हुआ, मेरा सवाल तो बाकी है। तो कहा यहिया मेरे सवाल की बारी। उसने कहा फरजंदे रसूल, अगर मुझे जवाब आया तो दे दूंगा, नहीं तो फिर आप ही से सीखूंगा। तो इमाम ने कहा यह बता कि एक आदमी है जिसने फजर के वक्त किसी खातून पर निगाह डाली तो निगाह हराम थी, जोहर पर हलाल हो गई, असर पे दोबारा हराम हो गई, मगरिब पे फिर हलाल हुई, ईशा पे फिर हराम हो गई, तहज्जुद के वक्त फिर हराम थी, जब सुबह हुई तो फिर हलाल हो गई। उसने कहा ना मैं किसी ऐसे मर्द को जानता हूं ना किसी औरत को जानता हूं, ये मेरे बस की बात नहीं है। तो एक मरतबा इमाम ने कहा है कोई इस दरबार में सवाल का जवाब दे सके? सब ने कहा कि आपके अलावा कोई सवाल का जवाब नहीं दे सके। इमाम ने कहा कि जब उसने पहले ने कहा, क्योंकि बचपना था ना, तो इमाम ने कहा मैं जानबूझ के ऐसा सवाल करूंगा ताकि कोई ये ना कह दे कि ये बच्चा बच्चा नहीं है। इमाम ने कहा बचपने के हिसाब से इमामत का मनसब समझाऊंगा। तो इमाम ने कहा जब फजर के वक्त निकाल डाली थी ना, वो किसी और की कनीज थी, दूसरे की कनीज को देखना जायज नहीं है। फिर उसने उस कनीज को खरीद लिया जोहर के वक्त, वो हलाल हो गई, उसने उसे आजाद कर दिया, वो दोबारा हराम हो गई, उससे निकाह कर लिया हलाल हो गई, उसे तलाक ज़िहार दे दी, उसे तलाक रजई दे दी दोबारा हराम हो गई, रुजू कर लिया हलाल हो गई, कहा ज़िहार कर लिया जो तलाक के इक़साम में है, कहा कि ज़िहार पे दोबारा हराम हो गई, ज़िहार का कफारा दिया दोबारा हलाल हो गई। सारा मजमा एक मरतबा खड़ा हुआ, सब कहने लगे अल्लाह अकबर, कहा ये बच्चा खुदा का नुमाइंदा है, ये बच्चा आम बच्चा। तो एक मरतबा फौरन मामून ने कहा कि अब निकाह के सिरे जारी किए जाएंगे। कहा फरजंदे रसूल आपका निकाह कौन पढ़े? यहिया सबसे बड़ा आलिम है, वो पढ़े, मैं पढ़ूं, कौन पढ़े आपका निकाह क्योंकि आप बच्चे हैं? इमाम ने कहा कि अगर मेरे बाबा होते तो मेरे बाबा मेरा निकाह पढ़ते क्योंकि वो मासूम थे और मैं मासूम हूं। अब कोई मेरा निकाह नहीं पढ़ेगा, मैं अपना निकाह खुद से पढ़ूंगा। आज तक दो शियों के दरमियान में खुतबा निकाह पढ़ा जाता है, वो दोबारा इमाम मोहम्मद तकी का अलका किया हुआ है। तो हजरात ये एक इमाम जो जिनको मौका मिला है अपने इल्म का इजहार कर रहे हैं। बस भाई इमाम अलैहि सलाम ने अपने सीगा अब को जारी किया, निकाह पढ़ा और मामून की बेटी से इमाम को कोई औलाद नहीं हुई। पूछा क्या बात है? कहा कि नहीं, क्योंकि हुक्म खुदा है आइम्मा अलैहिम सलाम की माएँ जो सबसे पाक बीबियाँ होती हैं किरदार के लिहाज से, हर लिहाज से जो सबसे पाक व पाकीज़ा, आयत तथहीर का मिज़ाक हो, जो इमाम मासूम की माँ बनने वाली हो, तो उसके दर्जात कुछ और होते हैं। तो बहरहाल इमाम जब 18 बरस के हुए तो मदीने गए, दोबारा शादी की। बहरहाल अब यहाँ उसी बचपने के सिन में बहुत से सवालात होने लगे। एक मरतबा यहिया ने कहा ठीक है आपने बहस तो की है, लेकिन कोई दलील तो दीजिए कि आप इमाम वक्त हैं, कोई कुरान से आयत आपके जहन में है। इमाम ने फौरन सवाल किया, इमाम ने कहा ये बता तो हजरत यहिया के नबूवत का कायल है, हजरत ईसा के नबूवत का कायल है, हजरत मूसा के नबूवत का कायल है, ये सब बचपने के अंदर नबी बने थे। इमाम का कुरान की आयत है ना सूरह मरियम के अंदर है कि या यहिया खुदिल किताब बिलकुवा वा आतैनाहुल हुक्म सबिया, हमने जनाब यहिया से कहा कि किताब को मजबूती से थाम लो, बेशक के हमने बचपने में, सभी कहते हैं बच्चे को बुलूग से पहले वाले को स्वाद दे ये सबिया, कहा कि हमने बचपने में जनाब यहिया को नबी बना के भेजा था। कहा वो खुदा जो बचपने में नबूवत दे सकता है इमामत क्यों नहीं दे सकता? तो इमाम ने आयतों को तिलावत करना शुरू किया, कहा कि जनाब यूसुफ से मुतालिक है, जनाब यहिया से मुतालिक है, जनाब मूसा से, जनाब ईसा ने तो गहवारे में कहा कि इन्नी अब्दुल्लाह अतानी किताब व जहाला ने नबिया। और बहरहाल तफसील से इमाम ने आयात को पेश किया। हजरत इमाम के बे इंतहा मनाजरे हैं। अब सारे के सारे इराक के अंदर बात फैल गई, वो अफराद जो मानना नहीं चाहते थे वो मानने लगे, कहा नहीं हम सवाल करेंगे, हजरत अगर सुनना चाहेंगे मैं बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। तो इमाम अलैहि सलाम से पूरे के पूरे बगदाद में ऐलान हो गया, कहा एक बच्चा है और देखने में भी बच्चा है, अभी ना दाढ़ी आई है ना कुछ है, जो सवाल कर लो सवाल का जवाब जानता है। तो पूरे इराक से लोग उमड़ के आने लगे बगदाद, कहा हम सवाल करना चाहते हैं। इमाम ने कहा कि एक दिन मुअय्यन कर दो, मैं सारे सवालों के जवाब दूंगा। हजरात लोग जमा होने लगे, इमाम वक्त ने कहा कि मेरे लिए मेंबर लगा दिया जाए।
कहा कि मौला आप सलूनी कहेंगे? कहा मैं सलूनी नहीं कहूंगा। कहा क्यों? कहा क्योंकि मेरे जद अली ने कहा था सलूनी, मैं नहीं कहूंगा, लेकिन उनके इल्म का वारिस मैं हूं, जो पूछना हो पूछ लो, मैं जवाब जरूर दूंगा। अब लोग जमा होने लगे। अल्लामा मोहम्मद बाकर मजलिसी ने लिखा कि 16,000 अफराद जमा हो गए। इमाम ने कहा एक नशिस्त में सवालात के जवाब दिए जाएंगे। अब पूरी बहस यह है कि एक नशिस्त में इतने हजार सवालों के जवाब कैसे हो सकते हैं। कहा इमाम सिर्फ नमाज के लिए वक्फा लेते थे, नमाज पढ़ के फिर बैठ जाते थे। कहा सवालों को जारी रखो, लोगों ने सफे बना रखी थी, क्यू लगी हुई थी, लोग आते जाते थे, और इमाम क्या करते थे, एक मरतबा चार अफराद वारिज हुए, इमाम ने कहा जायज नहीं आगे चले जाओ। कहा फरजंदे रसूल आपने सवाल ही नहीं सुना क्या? इमाम ने जवाब दिया। कहा क्या तुम चारों फलां बस्ती से इकट्ठे नहीं चले थे एक ही सवाल को लेके मुझसे करने के लिए? क्या तुम्हारा सवाल ये नहीं था कि फला परिंदा जायज है, खाना हलाल है या नहीं है? मैंने तुम्हारा सवाल जवाब दे दिया, तो तुम्हें सवाल करने की जरूरत नहीं है, मैं जवाब जानता हूं तुम्हारे जहन में सवाल क्या है। बस भाई इमाम जवाब देते चले गए। 16,000 का मजमा जमा हुआ। पूरे इराक के अंदर जो छुपाने की कोशिशें की जा रही थी, जो साजिशें हो रही थी कि दबा दिया जाए इमामत के मकसद को, हजरात कुदरत हो, कुदरत को जिद है कि सच्चाई झुकने ना पाए, हक मिटने ना पाए। एक मरतबा उभर के, एक मरतबा एक 7 बरस के बच्चे का मनसब सबके सामने वाजे होने लगा। सब इकरार करने लगे कि वाकई ये बच्चा हुज्जत खुदा है, इमाम वक्त है, मंसूस मिन अल्लाह है। सलावत पढ़ेंगे इमाम की खुशनूदी का। हजरात यही नवे इमाम अलैहिस्सलाम ने, इमाम नहुम ने उसूल अरबा मियां 400 ऐसे उसूल दिए हैं कि जिसकी वजह से आज तक तशय्यों में इज्तिहाद बाकी है। अब कोई ताज्जुब करेगा, सबसे कम सिनी में इमाम की शहादत हुई है, सिर्फ 25 बरस के थे जब जहर दिया, सिर्फ 25 बरस के थे, लेकिन इमाम ने उसूल अरबा मियां, आज उसूल काफी हमारी जो बड़ी बड़ी हदीसी किताबें हैं, अगर नवे इमाम अलैहिस्सलाम ने वो किरदार अदा ना किया होता तो आज हमारे पास ये उसूल अरबा मियां ना होते। ये 400 उसूल, ये सारे के सारे उलूम, ये तमाम के तमाम तालीमात जो अपने अजदाद की तालीमात को बाकी रखने वाले। अगर आप उस पूरे के पूरे बगदाद के अंदर इमाम का हर जगह पे चर्चा होने लगा, लोग आके सवालात करने लगे, सीखने लगे, यहाँ तक कि बड़े बड़े बुजुर्ग उलमा इमाम के पास जानवे तलमुज अदब करने लगे, सब बैठ जाते थे आके सीखते थे, और एक 9 बरस का बच्चा सबको इल्म सिखाया करता था। और इमाम अलैहिस्सलाम का ये, मैंने आपसे कहा ना कि ये इमामत है, उहदा इलाही है, इसके लिए ये तमाम शरायत हैं। हजरत यहाँ पे मैं सिर्फ एक दलील के तौर पे बात को पेश करूंगा और मैं बात को आगे बढ़ा दूंगा, और वो क्या बात है, जब बचपने के अंदर जनाब इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम बचपने के अंदर, आप इस मनसब पे फायज हैं और इस तरह से लोगों के उलूम के जवाब दे रहे हैं। हजरत कुरान के अंदर आया फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम नहीं जानते तो सवाल करो अहले ज़िक्र से। तो कुरान की आयत है कि हम लोग, हमने तुम सबको पैदा किया, अखरजनाकुम मिन बुतून उम्महातिकुम, जब तुम अपने माओं के बुतून से पैदा हुए तो कुंतुम ला तअलमून शया, तो तुम कुछ भी नहीं जानते थे, हमने तुम्हें इल्म दिया। हर इंसान पैदाइश के वक्त कुछ भी नहीं जानता, इंसान पैदाइश वो कुछ नहीं जानता, वो आने के बाद यहाँ सीखता है। तो हजरात आज तक बहस है कि अहले ज़िक्र कौन है, तो कोई ऐसी हस्तियां होनी चाहिए जो विलादत के वक्त ला तअलमून शय ना हो, ये ना हो कि उन्हें कुछ ना पता हो। पता नहीं ताजुब है, पता नहीं तवज्जो है लोगों के मेरे साथ। तो हजरात कुछ ऐसी हस्तियां होनी चाहिए जो विलादत के वक्त ऐसी हस्तियां ना हो कि जिनको कुछ मालूम ना हो। जब आगोश रिसालत मआब में अमीरुल मोमिनीन आए तो जनाब खत्म मरतबत अमीरुल मोमिनीन को आगोश में लें, अपने जबान चुसाएं और फौरन कहें कि अस्सलामु अलैका या अली, और आप फौरन कहें अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, या रसूल खुदा अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं आपके सामने तौरात की तलावत करूंगा, आप इजाजत दें जबूर सुनाऊंगा, आप इजाजत दें इंजील सुनाऊंगा, अगर आप इजाजत दें तो मैं कुरान सुनाऊंगा। अभी 10 बरस बाद नुज़ूल कुरान शुरू होगा, लेकिन हम ऐसे इमाम की इमामत के कायल हैं जो लौहे महफूज पे कुरान का मुतालिया कर लेता है। तो फौरन उस वक्त पैगंबर इस्लाम ने कहा या अली सुनाइए तौरात ज़बूर इंजील, तो मौलाए मुत्तकियान ने तौरात ज़बूर इंजील की तिलावत की। पैगंबर इस्लाम ने कहा या अली अगर वो अंबिया जिन पे ये किताबें नाजिल हुई थी वो मौजूद होते तो वो सब के सब कहते कि अली हमारी किताबें हमसे बेहतर तिलावत करते हैं।
تو اس وقت مولانا متقیان نے فوراً سورہ مؤمنون کی تلاوت کی کہ قد افلح المؤمنون. میں اکثر سوچا کرتا تھا مولانا متقیان نے یہ سورہ مؤمنون کی تلاوت کیوں کی ہے, کیونکہ مولا ہے امیر المؤمنین, تو انہوں نے اپنے ولادت کے وقت سورہ مؤمنون کی تلاوت کی تاکہ کہہ دیں کہ وہی فلاح پائے گا, وہی کامیاب ہوگا جو میری ولایت کا قائل ہو. تو حضرات یہ ہم ایسے آئمہ کی امامت کے قائل ہیں, امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام. تو جب ان کا دور تھا وہاں پہ پوری بحث چل رہی تھی اور لوگ سوالات کر رہے تھے کہ پیغمبر اسلام کی احادیث, کیونکہ ایک دور ایسا گزرا تھا بنو امیہ کا جنہوں نے احادیث کو بہت زیادہ کھڑا تھا, بہت زیادہ حدیث پردازی کی گئی تھی, تدلیس کی گئی تھی جسے کہتے ہیں عربی میں, یعنی احادیث بنا لی گئی تھی اور روایتیں درست کر دی گئی تھیں. نوے امام علیہ السلام کا وہ دور تھا جہاں پہ ہمارے اہل سنت بھائیوں کی کتابیں بھی باقاعدہ لکھی جا رہی تھیں, صحیح بخاری کو اس زمانے میں لکھا گیا, اس کے فوراً بعد صحیح مسلم کو لکھا گیا. وہ یہ وہی دور ہے نوے امام علیہ السلام. توجہ ہے مجمع کی میرے ساتھ؟ حضرات یہ دور تھا نوے امام علیہ السلام کا, اس زمانے میں بہت زیادہ احادیث جمع کی جا رہی تھی اور امام علیہ السلام سے لوگ سوال کرتے تھے کہ یہ حدیث آئی ہے, یہ حدیث آئی ہے, آپ بتائیے یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے. تو امام نے ایک جملہ کہا, کہا کہ میں ایک سوال کرتا ہوں تمام کے تمام اس وقت کے علماء سے, کیا یہ میرے جد رسول خدا کی حدیث سب تک پہنچی ہے؟ یہ نوے امام نے سوال کیا. کہا کیا یہ سب نے حدیث سن رکھی ہے کہ لقد کثرت علی الکذابہ, مجھ پہ جھوٹ باندھنے والے بہت زیادہ ہو گئے, کیا یہ سن رکھا ہے لوگوں نے؟ تو سب نے کہا ہاں رسول خدا نے کہا تھا کہ بہت سے لوگ مجھ پہ جھوٹ باندھنے لگے ہیں. کہا تھا اور آپ نے میرے جد رسول خدا نے یہ بھی فرمایا تھا کہ من افترا علیہ من کذب علیہ متعمدن فقط بوا مقدہ من النار, تو کہا جو بھی جانتے بوجھتے ہوئے میرے پہ جھوٹ کی نسبت دے گا تو وہ جہنم میں جائے گا, اس کے بیٹھنے کی جگہ جہنم ہوگی یعنی جہنم میں جائے گا. کہا یہ بھی سن رکھا ہے؟ سب لوگوں نے کہا ہاں ہم نے سن رکھا ہے. کہا پھر یاد رکھو کہ میرے جد رسول خدا کہہ گئے تھے میرے بعد احادیثیں گھڑی جائیں گی, کوئی حدیث کو نہ گھڑے کیونکہ یہی جہنم کا سبب بنے گا. جو بھی حدیث سنا کرو وہ مجھ سے پوچھ لیا کرو, میں بتاؤں گا یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے. تو حضرت ایک مرتبہ کچھ لوگ آئے, کہا کہ یہ ابن رسول اللہ, رسول خدا کے کچھ صحابہ تھے, انہوں نے ان سے متعلق کہا گیا کہ رسول خدا نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جناب جبرائیل کو میرے پاس بھیجا. سب لوگ توجہ سے سنیں گے اس حدیث کو. کہا کہ فرزند رسول, رسول خدا نے کہا کہ اللہ نے جناب جبرائیل کو میرے پاس بھیجا ہے کہ اے میرے حبیب میں آپ کے صحابہ سے راضی ہوں, آپ ان سے پوچھ کے مجھے یہ بتائیے کہ یہ مجھ سے راضی ہیں یا نہیں ہیں, میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ بھی راضی ہیں یا نہیں ہیں. تو امام علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو قرآن کے اندر آئی ہے, آیت ہے کہ انا خلقنا الانسان, ہم نے انسان کو خلق کیا ہے, ونحن نعلم ما یوسوس فی صدورہ, ہم جانتے ہیں کہ انسان کے دل کے اندر کون کون سے وسوسے ہوتے ہیں, ونحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم انسان کی شہرک سے زیادہ اس سے قریب ہیں. جو خدا شہرک سے زیادہ قریب ہو, دلوں کے وسوسوں کو جانتا ہو, کیا وہ یہ نہیں جانتا کہ کون اس سے راضی ہے کون ناراض ہے؟ تو کہا خداوند متعال سے متعلق نہیں کہا جا سکتا کہ وہ لوگوں سے پوچھے گا, لوگوں سے پوچھنا چاہیے کہ تم اللہ کی رضا پہ راضی ہو یا نہیں ہو. تو بہت سے لوگوں سے امام نے سوالات کے جوابات دیے, احادیث بہت زیادہ سوال کی گئیں, کثرت سے ایسی احادیث ہیں. انہیں کہتے ہیں اصول اربعہ مئہ, یہ 400 وہ اصول ہیں جو اگر چوتھے امام نہ بتاتے تو آج تشیع کے اندر وہ قوت نہ ہوتی جو آج تشیع میں, شیعوں میں وہ قوت, علمی قوت موجود ہے. بے انتہا پہرے تھے امام علیہ السلام پہ, بے انتہا پابندیاں تھیں, جاسوس بٹھائے جاتے تھے کہ امام کس سے ملتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کیا کچھ کہتے ہیں, لیکن پھر بھی امام نے کہہ رکھا تھا کہ جو کچھ ہو گیا علوم آل محمد کو میں پھیلاؤں گا. قرآن کو سمجھنا ہو تو امام وقت سے سمجھو. امیر المؤمنین نے, مولانا نے خود سے کہا کہ میرے جد امیر المؤمنین نے فرمایا ہے کہ قرآن کو سمجھنا چاہتے ہو تو اہل بیت سے سمجھو. نہج البلاغہ کے اندر اس سے خطبہ موجود ہے. بہت سے لوگوں نے کہا نا کہ یا علی ہم قرآن کو کس سے سمجھیں, کہ قرآن سمجھنا ہو تو مجھ علی سے سمجھنا یا میری ذریعے سے آئمہ معصومین سے سمجھنا. اور جو حدیث ہے خود میں صرف دو جملے پیش کرنا چاہتا ہوں. تو نوے امام نے کہا کہ ہمارے اجداد کہہ گئے, کہا قرآن سمجھنا ہو حدیث کو سمجھنا ہو ہم سے سمجھنا. کہا کیوں؟ کہا کیونکہ امیر المؤمنین فرماتے ہیں میں رسول خدا کے ساتھ مکے میں بھی تھا مدینے میں بھی تھا.
मैं सफर में भी था, हजर में भी था, मैं सुलह में भी साथ था, मैं जंग में भी साथ था, मैं घर में भी साथ था, मैं मस्जिद में भी साथ था, मैं फर्श पे भी साथ था, मैं अर्श पे भी साथ का, मैं हर मकाम पे पैगंबर के साथ था। जो कुछ समझना हो मुझसे समझना, मैं पैगंबर सलाम के साथ ऐसे रहा करता था जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ रहता है। मौला ने बहुत प्यारी मिसाल दी कि जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ रहता है, अहले बैत ऐसे रहते थे रसूल खुदा जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ रहता है। मिसाल जो देते हैं ना मासूमीन अलैहिस्सलाम, उस मिसाल में बड़ी गहराई होती है। तो आपने फरमाया जैसे ऊंटनी का बच्चा, बहुत से जानवरों के बच्चे माँ के साथ रहते हैं, गाय का बच्चा माँ के साथ रहता है, घोड़े का बच्चा माँ के साथ रहता है, बकरी का बच्चा माँ के साथ रहता है, लेकिन ऊंटनी के बच्चे की खसूसियत ये होती है कि वो माँ के कदम पे कदम रख के चलता है, ना कभी बहुत तजावुज करके आगे निकल जाता है, ना बहुत पीछे रह जाता है, ना कभी दाएं निकलता है ना बाएं निकलता है, हमेशा माँ के कदम पे कदम रख के चलता है। तो कहा अहले बैत से समझना, हम रसूल खुदा से कभी तजावुज नहीं करते, साथ साथ रहते। आपने गौर फरमाया तो नवे इमाम ने कहा कि याद रखो, जो कुछ कुरान समझना हो हमसे समझना, हदीस को समझना हो हमसे समझना। हजरत आइए मैं एक नमूना पेश करना चाहता हूं कि इमाम ने किस तरह से समझाया है। सलाम अलैकुम मोहम्मद वाले इमाम। मैं जानता हूं कि मेरा गला साथ नहीं दे रहा, लेकिन आप बेहतरीन तरह से सुन रहे हैं, मैं सारे मजमे पे तवज्जो रखे हुए हूं, दूर दूर से लोग देख रहे हैं, जिस तरह से आप लोग जमा हो रहे हैं, जनाबे सैयदुल शहदा, जनाबे सैयदा, आपका आना कबूल फरमाएं। तो हजरात यही दरबारे मामून था और जनाबे इमाम इमाम नहुम अपने मेंबर पर बैठे हुए थे। एक मरतबा सारे जो उस जमाने में अदियान थे, मैंने कहा ना कि हदीस जमा करने का दौर था, मुख्तलिफ उलमा मौजूद थे, जितने आज फिरके मौजूद होंगे सारे बड़े बड़े उलमा मौजूद थे। एक मरतबा मामून के सामने चोर को लाया गया, या मुक्तसिम के सामने चोर को लाया गया, तो कहा कि इसने चोरी की है, कहा कि तुमने चोरी की है, कहा हाँ मैंने चोरी की है। तो एक मरतबा सारे के सारे लोग जमा होने लगा कि हम गवाही देने के लिए तैयार हैं। कहा चोर के हाथ को काटा जाता है, इसका हाथ काट दो। तो एक मरतबा उसने कहा कि हाथ मेरा कहाँ से काटोगे? तो मुक्तसिम ने सवाल किया, कहा कोई उलमा बताएं कि हाथ कहाँ से काटा जाएगा? तो कहा कि हाथ जो है वो पूरे हाथ की हथेली काटी जाएगी, जहां से कलाई शुरू होती है ना वहां से हाथ काटा जाएगा। तो कहा कि क्यों, दलील क्या है? कहा वमसहु बे रोसकुम, कहा हाथों से मसा किया जाता है, कुरान की आयत है वमसहु बे। तो कहा कि ये मसे के लिए जो आयत है ना, तो ये इसमें हथेली इस्तेमाल होती है, इसलिए कलाई से काट दिया जाए। तो दूसरे ने कहा नहीं, कलाई से नहीं काटा जाएगा, बल्कि कुरान के अंदर आया है, आयत है कि जब तुम इज़ा कुमतुम इला सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदीयकुम इला अल-मराफ़िक़, कुरान की आयत है ईमान वालों, जब तुम वजू के लिए खड़े हो जाओ तो पहले चेहरे को धो और फिर अपने हाथों को धो कोनियों समेत। तो कहा कोनियों समेत हाथ को काटा जाएगा, कोहनी से हाथ को काटा जाएगा, क्योंकि वजू के अंदर कोहनी से धोया जाता है। तीसरे ने कहा नहीं, जब अरब जबान के अंदर उर्फ आम में हाथ कहते हैं ना, तो बाजू पूरा शामिल होता, तो इसको यहां से काट दिया जाए। और बेचारा परेशान होने लगा, कहा कि पता नहीं कहां से हाथ कहां तक कटेगा, इंतजार में था, बड़ा परेशान था। तो सब ने कहा ये इतना इख्तलाफ हो गया, कैसे मसला हल होगा? तो एक मरतबा सारे उलमा देखने लगे, कहा ये जो बच्चा है ना, ये सारे मसाइल हल करता है। वो बच्चा नहीं था, वो इमाम वक्त थे। तो कहा कि फरजंदे रसूल, क्या आप जानते हैं इस मसले का हल? इमाम ने कहा कि मैं इस मसले में जवाब नहीं देना चाहता, क्योंकि इख्तलाफ काफी ज्यादा है और सारी बात मेरे पे आ जाएगी, लोग पहले ही हसद करते हैं और ज्यादा हसद करने लग जाएंगे। कहा कि नहीं, आपको जवाब देना होगा, क्योंकि यहां पे इख्तलाफ है और हल करने वाले सिर्फ आप हैं। इमाम ने कहा फिर सुन, ना हाथ बाजू से काटा जाएगा, ना कोहनी से, और ना ही कलाई से काटा जाएगा, सिर्फ चार उंगलियों को काटा जाएगा। कहा कोई आपके पास दलील है कुरान से? इमाम ने कहा इन्नल मसाजिद लिल्लाह, कुरान के अंदर आयत है कि जितनी भी सजदगाहें हैं वो अल्लाह के लिए है, सजदे की जगह अल्लाह के लिए है। कहा कि कुरान के अंदर अल्लाह ने सारी सजदे की जगहों को अल्लाह के लिए करार दिया है। कहा कि रसूल खुदा फरमा गए हैं जब सजदे में जाओ तो सात मकामात सजदे पे होने चाहिए, पेशानी, दोनों हथेलियां, दोनों घुटने और पांव की उंगलियां। तो कहा सात मकामात जमीन पे होने चाहिए, अगर चोर तौबा कर लेगा, नमाज पढ़ना चाहेगा, तो अल्लाह ने कहा कि सजदे की जगह उसके लिए है। अगर वो चोर नमाज पढ़ना चाहेगा तो हथेली जमीन पे कैसे रखेगा? कहा इसलिए उसकी हथेली को, अंगूठे को छोड़ के सिर्फ चार उंगलियां काटी जाएंगी। अगर आपने गौर फरमाया, अगर नवे इमाम अलैहिस्सलाम ना होते तो ये सारे मसाइल कैसे हल होते? ये 400 उसूल हैं जो एक 9 बरस के बच्चे ने बयान किए और आज तक शरीयत उसी के ऊपर चल रही है। अगर आप गौर कीजिए, ये नवे इमाम अलैहिस्सलाम की अजमत है, उनका मकाम है।
अगर लोगों ने आइम्मा को कबूल कर लिया होता, उन्हें मान लिया होता, तो आज दुनिया में इतने मसाइल ना होते जितने दुनिया में मसाइल हैं। आइम्मा की इमामत से मसाइल हल होते हैं। और बहुत से लोगों ने कहा कि नहीं, क्योंकि ये सारे मौजजात दिखाते हैं तो शायद यही खुदा है। तवज्जो है हजरात की, खुसूसन 9 बरस का बच्चा, को इतना सा बच्चा इतने मौजजात दिखा रहा है, जो कह दो ये बच्चा मौजजा दिखा देता है, खुद इसका इल्म एक मौजजा है। तो आइम्मा ने काम किया, कहा कि देखो जनाब ईसा ने मुर्दों को जिंदा किया था, तो उनकी उम्मत कहने लगी ये अल्लाह का बेटा है, यही खुदा है। पता नहीं तवज्जो है या नहीं है। तो कहा उनकी उम्मत उन्हें खुदा मानने लगी। इसीलिए आइम्मा अलैहिस्सलाम ने जब भी मौजजा दिखाया ना, चांद के 2 टुकड़े किए तो फौरन सजदा किया, कहा ताकि कभी भी कोई ये धोखा ना खाए, जो मौजजा हम दिखाते हैं फौरन सजदा करते हैं, ताकि ये कि हम खुदा को मनवाने आए हैं, अपने आप को खुदा मनवाने नहीं आए। तो कितने मौजजात दिखाए कि 9 बरस के इमाम अलैहिस्सलाम, हमारी लाखों रूह कुर्बान इमाम की अजमतों पे, कि एक बच्चा हो लेकिन इमाम वक्त हो। अलफजल मा शहादत बिल आदा, फजीलत उसे कहते हैं, फजाइल वो होते हैं जो दुश्मन भी इकरार करता हो, ये फजाइल इसमें पाए जाते हैं। बड़े बड़े अफराद, बड़े बड़े उलमा फुकहा उस जमाने में इमाम के सामने दोनों घुटने टेक के बैठ जाते थे कि ये इमाम वक्त जब बोलता है तो इससे ज्यादा इल्म किसी के पास नहीं होता। इमाम का इल्म इमाम का इल्म होता है। कुरान के अंदर कहा गया है कि हम रोज क़यामत यौमा नदउकुल्ला उनासिम बे इमाम, हर उम्मत को उसके इमाम के साथ महशूर करेंगे। इमाम अलैहिस्सलाम ने, नबी इमाम अलैहिस्सलाम ने कुरान की आयात से अपनी इमामत पे इस्तदलाल पेश किया है, मुसलसल इस्तदलाल पेश किया। अब यहाँ ज़रूरी क्या चीज़ थी? ज़रूरी ये था कि नबी इमाम अलैहिस्सलाम 7 बरस के सिन में मनसब यानी इमाम हैं, और उनके बाद जो 10वें इमाम हैं वो भी 8 या 9 बरस के सिन में इमाम हैं, और फिर 12वें इमाम 5 बरस के सिन में इमाम हैं। तो उन लोगों पे साबित करना जरूरी था कि बचपने की वजह से कहीं इमामत को रद्द ना कर देना, क्योंकि बचपना इमामत पे आरिज नहीं होता, ये इमामत को उसके मनसब से रोक नहीं लेता। इमाम इमाम होता है, चाहे वो गहवारे में हो, लौहे महफूज का मुतालिया करता है। तो ये नवे इमाम अलैहिस्सलाम का रुतबा था। हजरात यही आलम था जब जनाबे अमीर से, हजरत अमीर मोमिनीन से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक सवाल किया था। क्या सवाल किया था? 3 बरस के हैं सैयदुल शुहदा। कहा बाबा बताइए आप अफजल हैं या मैं अफजल? यहां पे सैयद शहदा अपना भी तारुफ करवाना चाह रहे हैं और अपने बाबा का भी तारुफ करवा रहे हैं। और किस मकाम पे ये सवाल किया? मस्जिद नबवी है, रसूल खुदा अमीरुल मोमिनीन के आमने सामने बैठे हैं, एक 3 बरस का बच्चा आगोश में आता है इमामत की, फिर रिसालत की। सैयद शहदा बताना ये चाह रहे हैं सहाबा को, देखो मैं कभी विलायत की आगोश में होता हूं, कभी रिसालत की आगोश। आने के फौरन बाद कहा बाबा बताइए आप अफजल हैं या मैं अफजल हूं? कहा बेटा मैं अफजल हूं। कहा बाबा तो फिर मेरे सवाल का, देखिए बचपना है ना, यानी इमाम है, कभी भी इस्मत से नहीं गिरना चाहिए इमाम को, बचपने में भी इस्मत से कम बात नहीं करनी चाहिए। फौरन का बाबा अगर आप अफजल हैं तो ये बताइए क्या आपके बाबा अफजल हैं या मेरे बाबा अफजल हैं? का बेटा आपके बाबा अफजल हैं। का बाबा ये बताइए आपके नाना अफजल हैं या मेरे नाना अफजल हैं? का बेटा आपके नाना अफजल हैं। का बाबा ये बताइए मेरी वालिदा अफजल है या आपकी वालिदा अफजल? क्या बेटा आपकी वालदा अफजल है? क्या बाबा ये बताइए आपके भाई अफजल है या मेरा भाई अफजल है? क्या बेटा आपका भाई अफजल है? तो क्या फिर बाबा कैसे अफजल है? क्या बेटा अब आप समझाइए सबको कि मैं कैसे अफजल हूं? क्या बाबा हसब नसब के हिसाब से तो हुसैन का शजरा सबसे अफजल है, लेकिन फजाइल के लिहाज से आप अफजल है। ये मकाम है इमामत का, बचपना का। आपने और फरमाया ना, ये इमामत को कभी बचपने के सांचे में मत देखें। जब आप एक इमाम को देख रहे हैं तो वो इमाम है, इमाम वक्त है। इंसान अपने जिस तरह से भी जब ज्यारत के लिए आएगा ना, और दूसरा इमाम कहते हैं शर्त ये है जब हमारे ज्यारत के लिए आओ तो हमें मुर्दा समझ के बताओ। नवे इमाम अलैहिस्सलाम की 2 चीजों को सिर्फ पेश करना चाहता हूं जो उनके इल्म का बहुत बड़ा शाहकार है। एक तो उसूल अरबा में मैं पेश कर चुका, उसके अलावा बहरहाल हिर्ज़े जवाद से मुतालिक भी आपके कराची में बहुत ज्यादा इस वक्त राइज है। ये हिफाजत के लिए इमाम ने एक हिर्ज़ दिया, जिसे आप लोग तावीज़ कहते हैं उर्दू में,
कि जो भी इसे अंगूठी में या दाएं बाजू पे बांधेगा इंशाल्लाह वो हादसाती मौत से महफूज रहेगा। इसे हिर्से जवाब कहते हैं। ये भी एक इमाम मासूम ने किसी को लिख के दिया था मेरी लाखों रुपये कुर्बान उस इमाम ने कि आने वाली नस्लों के लिए हिर्स छोड़ गए हैं कि हिफाजत कैसे होती है। एक जो चीज़ मैं पेश करना चाहता हूँ वो है ज़ियारत जामिया कबीरा। ये हमारी सबसे बड़ी ज़ियारत है, बहुत पुरानी ज़ियारत, और सबसे ज़्यादा फ़ज़ाइल इसी ज़ियारत में है, सबसे ज़्यादा आइम्मा के फ़ज़ाइल। और ये नवे इमाम अलैहिस्सलाम ने ज़ियारत पढ़ी है, इसकी अपने अजदाद की। नवे इमाम अलैहिस्सलाम ने बताया कि देखो हमारे अजदाद के फ़ज़ाइल क्या है। अब मैं दो चार जुमले पेश करूँगा, वक्त नहीं है कि मैं तशरीह में जाऊँ, इसके बाद फिर मैं मसाइब पे आ जाऊँगा। अगर आप सुनेंगे इमाम अलैहिस्सलाम कौन, तवज्जो है ना बदले के मेरे साथ अपना। तो इमाम इस ज़ियारत जामिया कबीरा में इमाम के अल्फाज हैं, बेकुम यंज़लुल ग़ैर। अपने दादा अली मुर्तज़ा से मुखातब हो कहते हैं अल्लाह आपके सदक़े में बारिश बरसाता है, आपके सदक़े में दरख्तों पे फल आते हैं। और ये खुद रसूल खुदा की है, हदीस भी है, जब जनाबे जाबिर ने सवाल किया था कि या रसूल खुदा आपके कितने वसी होंगे, कहा मेरे 12 वसी होंगे, कहा उनके नाम क्या होंगे, तो पैगंबर ने एक एक का नाम बताया, कहा फिर मेरा जो 12वां वसी है ना बहुत तुलानी गैबत में होगा, कहा अच्छा, कहाँ, कहा कि या रसूल खुदा गैबत में इमाम का कोई फ़ायदा है, कहा जाबिर जिस तरह से बादलों के पीछे जब सूरज छुप जाता है तब भी मालूम ये होता है कि दिन है रात नहीं है, चाहे गैबत में हो मेरा बेटा मेहदी ये सबको मालूम होगा कि हक है बातिल नहीं है। क्या इसी तरह से अल्लाह जितनी भी नेमतें मोमिनों को अता करेगा वो उसी 12वें के सदक़े में, दुआएं कबूल होंगी तो 12वें के सदक़े में, जितने फसलें हर चीज़ जो होगी। तो हज़रात ये नवे इमाम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत जामिया कबीरा, कभी मौका मिले ना तो इस ज़ियारत का मुतालिया कीजिएगा, इसको पढ़िएगा, बहुत पुरानी ज़ियारत है लेकिन मफाती में हर जगह मौजूद है ज़ियारत जामिया कबीरा। फ़ज़ाइल का सबसे बड़ा मखज़न ये ज़ियारत जामिया कबीरा है, इंशाअल्लाह इसको आप पढ़ेंगे। हज़रात हम ऐसे आइम्मा के मानने वाले हैं कि जहाँ पे खुद आइम्मा अलैहिस्सलाम ने इजहार किया है कि कुछ हस्तियों का वो बहुत ज्यादा एहतराम करते थे, हर इमाम ने, जैसे जनाब अब्बास के लिए हर इमाम ने कहा, जनाब अली अकबर के लिए हर इमाम ने कहा, और एक और हस्ती है जिनके लिए हर इमाम ने अजमत के अल्फाज इस्तेमाल किए कि इनका मकाम बहुत ज्यादा है, और हर इमाम ने उन पर सलाम भेजा, वो है जनाब ज़ैनब कुबरा। इनके लिए हर इमाम ने सलाम कहा, हर इमाम ने इनकी अजमत का इजहार किया, नवे इमाम अलैहिस्सलाम से भी जुमले मिलते हैं हर इमाम ने, यहां तक कि 12वें इमाम अलैहिस्सलाम से मुतालिक हमारे बुजुर्ग उलमा कहते हैं कि 12वें इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं मुझे दो बातों का बड़ा सदमा है, दो बातों का, एक अपनी दादी जहरा के दरबार में जाने का बड़ा सदमा है, और दूसरे अपनी फुप्पी ज़ैनब के बाजार में जाने का, बाजार में जाने का बड़ा सदमा। बस मैं जुमले पेश करूंगा, हज़रात आज मैं दुआ नहीं करा पाऊंगा क्योंकि आज ज़ियारत बरामद होनी है जनाबे औन मोहम्मद की, कल से आज अब ज़ियारत बरामद होंगी। हज़रात ये सारे ज़ियारत हैं, कल से इंशाल्लाह ज़ियारत होंगी, मैं इंशाल्लाह ताला आज चंद जुमले पेश करूंगा। कौन है जनाबे ज़ैनब कुबरा जिनको ख़त्मी मर्तबत ने ये जुमला कहा है, जब जनाबे सैयदा ने कहा ना कि बाबा जब भी मेरी ये बेटी ज़ैनब गहवारे में रोती है ना तो मेरा बेटा हुसैन करीब जाता रोना बंद कर देती है, और जब वो दूर चले जाते हैं तो दोबारा रोना शुरू कर देती है। तो पैगंबर इस्लाम ज़ारो क़तार रोने लगे, का बेटी आपकी ये बेटी उम्मुल मसायब, उम्मुल मसायब जनाब ज़ैनब कुबरा उम्मुल मसायब, बेइंतहा मसायब, सुनेंगे अल्फाज को, जनाब ज़ैनब उम्मुल मसायब। मैदान करबला में जब शब आशूर सैयदुश्शहदा बीबी के साथ बैठे थे ना, समझ गए थे कि अब दिलासे देने का वक्त नहीं रहा, बहुत खुल के बता रहे थे कि क्या क्या मसायब आएंगे, का बहन कल अली अकबर के बर्छे लग जाएंगे, कल अली असगर के तीर लगेगा, अब्बास के बाजू कलम होंगे, औन मोहम्मद मारे जाएंगे। बीबी बहुत रो रही थी, सुन रहे थे सारे मसायब को। तो उस वक्त मौला ने कहा था कि आप सबको संभालिएगा, यहां तक कहा था का बहन मैं अपने बेटे सज्जाद को भी आपको सौंप के जा रहा हूं। मेरी लाखों रुपये कुर्बान उस बीबी की अजमतों पे जो इमामत की मुहाफिज बन गई,
मैं आप लोगों को बहरहाल आपकी किस्मतों को सलाम हुआ, बड़े अच्छी तरह से मसाब सुनते हैं, बड़े अच्छे अंदाज में। मैं कल देख रहा था बच्चे भी रो रहे थे। आज मैं खुद से दरखास्त कर रहा हूं कोई आंख ऐसी ना हो जिसमें आंसू ना आए। सबका पुरस्कार जनाब सैयदा को देते हैं। आज जिन दो बच्चों की शहादत पढ़ने वाला हूं ना मैं, उन दोनों का पुरस्कार सिर्फ जनाब सैयदा को नहीं देना, जनाब जैनब को भी देना। अजरकम अल्लाह, बीबी का बहुत मसाइल है, बहुत मसाइल है। इमाम हुसैन ने शब आशूर को तीन हिस्सों में तकसीम किया, एक इबादत है खुदा के लिए, एक अपने अहले बैत के लिए, एक अस्हाब के लिए। जब अहले बैत के पास जा रहे थे ना मुख्तलिफ खैमों के अंदर, तो देख रहे थे कि क्या कर रहे हैं मुख्तलिफ अहले बैत के अफराद, क्या कर रहे हैं। तो एक जगह जनाब अब्बास बार बार जनाब अली अकबर से कह रहे थे, अली अकबर कल हम दोनों अपनी शुजात का मुनाज़रा करेंगे। कहा अली अकबर पहले मैं जंग के लिए जाऊंगा, आधी फौज को मैं खत्म कर दूंगा, जो आधी फौज बचेगी ना उसको आधे हिस्से में, दो हिस्से में तकसीम करेंगे, आधी फौज से तुम जंग करना, आधी से सब असहाब खत्म जंग करेंगे। कहा मैं सबको कत्ल करके तुम्हारी मदद के लिए आऊंगा, फिर हम दोनों जाएंगे असहाब की मदद करेंगे। इमाम हुसैन रोने लगे कि अब्बास को मौका तो नहीं दिएगा क्या? मौका तो नहीं ना मिलेगा जंग का। इमाम हुसैन चलते रहे मुख्तलिफ खैमों में, अहले बैत के जा रहे थे, तो एक खेमे के बाहर आए ना, तो एक बीबी बार बार रोके कह रही थी, अली असगर बेटा सारी माएं बेटों को तैयार कर रही हैं, बेटा मैं खानदान अहले बैत से नहीं हूं, बेटा मैं बाहर से बेह के आई हूं, बेटा मेरी आबरू रख लेना, मेरे दूध की लाज रख लेना, बेटा बाबा को तीर ना लगने देना। इमाम हुसैन की आंखों में बड़े आंसू आए, इतने में थोड़ा सा आगे बढ़े, एक बीबी बहुत रो रो के कह रही थी, परवरदिगारा तूने मुझे औलाद नहीं दी, सारी बीबियां किसी ना किसी को शहादत के लिए भेजेंगी, अगर मेरे यहां औलाद होती ना मैं भी अपने बच्चे को हुसैन पे कुर्बान करती। अभी इमाम हुसैन आना चाह रहे थे कि अचानक जनाब अब्बास आ गए। कहा बीबी जनाब उम्मे कुलसूम थी, कहा बीबी आपकी तरफ से मैं कुर्बानी दूंगा। मुख्तलिफ बीबियां रो रही हैं, इतने में जनाब सैयदुल शुहदा उस खैमे के बाहर आए जहां जनाब जैनब अपने दोनों बेटों के साथ बैठे। अगर जुमलों को सुनेंगे ऐसा दारो, अगर बर्दाश्त न हो सके मुझे माफ कीजिएगा, बीबी दोनों बेटों के बाल संवार रही थी। फिर एक बीबी ने जुमला कहा, ऐ मेरे शेरो तुम जाफर तैयार के पहुंचे, हैदर कर्रार के नवासे हो, मेरे शेरो तुम बहुत बहादुर हो, जब जंग के लिए जाओगे ना मेरा दिल कहता तुम जंग करते करते फरात तक पहुंच जाओगे, लेकिन ऐ मेरे बेटो ऐ मेरे शेरो फरात पे जाना लेकिन पानी ना पीना, मेरे बच्चों पानी ना पीना, मामू के बच्चे बड़े प्यासे हैं, अली असगर बड़ा प्यासा, सकीना बड़ी प्यासी, मेरे शेरों पानी ना पीना। जुमलों को सुनेंगे, पता है मैं भी बड़े सख्त मसाए पढ़ूंगा, मैं माता चाहूंगा आपसे, देखते जाएंगे सुनते जाएंगे। तो एक मरतबा रोजे आशूर तुलू हुआ, सबके सब शहादतें शुरू हो गईं। एक ऐसा वक्त आया कि जनाब जैनब ने कहा, भैया मेरे बच्चों की बारी कब आएगी? दोनों बच्चे छोटे थे, जिरा पूरी नहीं आ रही थी, एक बच्चे को इमाम हुसैन ने गोद में लेके सवार कराया, एक बच्चे को जनाब अब्बास ने सवार कराया। दोनों बच्चे सवार हुए घोड़ों पे, हमला किया, दोनों के दोनों कलबे लश्कर पे मिले। एक शहजादे ने दूसरे से कहा कि भैया आओ हम दोनों मिलके मामू के दुश्मन उमर साद को कत्ल कर देते हैं। जैसे ही दोनों कलबे लश्कर पे मिले ना, उमर साद ने कहा सारी फौज को कहो हमला कर दे। बड़े करीब से वार होने लगे, एक मरतबा किसी बच्चे के फरक पे किसी ने तलवार मारी, दूसरे के सर में गुर्ज लगा, दोनों बच्चे घोड़ों से गिर गए। दोनों बच्चों ने आवाज दी का मामू जान हमारी मदद को आई, मामू हम घोड़े से गिर गए। मैं तो देखिएगा, मैं तो देखिएगा का मामू जान हम घोड़े से गिर गए हमारी मदद को आई है। जैसे ही इमाम हुसैन आगे पहुंचे ना, तो एक बच्चे में भी जान बाकी थी,
امام نے فوراً اٹھا کے سر کو اپنے زانوں پہ رکھا. بچے نے ایک جملہ کہا کہ مامو ہماری ماں کو ہمارا سلام کہہ دیجیے گا, ہماری ماں سے ایک جملہ کہیے گا, کہیے گا اما ہم فرات تک گئے تھے لیکن پانی نہیں پیا, کہیے گا اما ہم نے پانی نہیں پیا تھا, اما ہم نے پانی نہیں پیا تھا, اما ہمیں آپ کی وصیت یاد تھی. میں میرے دیکھے گا میں مسائل پڑھوں گا آرام سے, سن کے سن کے میں بھی بڑا مسائل پڑھوں گا, سن کے روئیے گا, سنیے گرے سے اگر سارن کی توجہ میرے ساتھ ہو. جب ایک مرتبہ سید الشہداء دونوں لاشیں اٹھا کے لائے نا خیموں میں تو سب بیویاں آ گئیں لیکن جناب زینب نہیں آئیں. جناب سید الشہداء نے کہا فضہ میری بہن زینب سے کہو بیٹوں سے ودا کر لے. جناب زینب آئیں دونوں بیٹوں کے لاشوں کے درمیان میں بیٹھ گئے, دونوں کے سینوں پہ ہاتھ رکھے, ہاتھ رکھے جملہ کہا کہو میرے بیٹو او میرے شیرو مجھے بتاؤ میں حسین پہ کس کو قربان کروں. اے میرے شیرو میرا بھائی اکیلا رہ گیا. بہت روئی بی بی. بس بھائی جملے سنیے گا. 11 محرم کا دن نکلا, بی بی سارے لاشوں پہ گئی جناب زینب لیکن بیٹوں کے لاشوں پہ نہیں گئے. کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسری بیویوں کا دل ٹوٹ جائے. صبر کیا اپنے آپ کو روک کے رکھا. اس کے بعد بی بی شام چلے گئے. جب شام میں تو دیکھیے گا شام میں شہدا کے سر واپس ملے, جب رہائی ملی نا شہدا کے سر واپس آنے لگے. پہلا پہلا جو سر آیا نا بڑا ننھا سا سر تھا. جناب رباب نے سوال کیا علی اصغر امسلوں کا تنہر بیٹا کہ تجھ جیسے بچوں کو بھی نہر کیا جاتا. دوسرا جو سر آیا نا بڑا خوبصورت سر تھا. جناب لیلہ آگے بڑھی کہا علی اکبر ماں کا تیرے بغیر جینا بڑا مشکل ہے. اتنے میں ایک سر آیا, اسے نیزے سے نہیں اتارا گیا تھا, اسے تھیلے سے نکالا گیا تھا. پوچھا یہ کس کا سر ہے؟ کہا یہ عباس کا سر ہے. جناب ام کلثوم آگے بڑھی کہا لا عباس کا سر مجھے دے دو. اتنے میں دو ننے ننے سر اور آئے, اتنے میں نا دو ننے ننے سر اور آئے. جیسے یہ دونوں سر آئے نا ساری بیویوں نے جناب زینب کو دیکھا. جناب زینب نے سروں کو دیکھا, آنکھوں میں آنسو آئے, بیوی نے آنکھیں بند کر لی, سر کو جھکا لیا. جو سروں کو لے کے آیا نا تھا اس نے سوال کیا کہ ان دو سروں کے وارثہ کون ہے؟ سب بیویوں نے جناب زینب کو دیکھا. اس نے دوسری مرتبہ سوال کیا کہ مجھے یہ بتاؤ کیا ان دو سروں کی وارثہ خیموں میں جل کے مر گئی ہے؟ اب جناب فضہ سے رہا نہ گیا, کہا نہیں یہ دو سر مجھے دے دو, یہ میری آقا زادی کے بیٹے ہیں. کہا بی بی بیٹوں سے ودا کر لو. کہا فضہ میں علی کی بیٹی ہوں, میں صدقہ دے کے واپس نہیں لیتی, میں نے بھائی کا صدقہ دے دیا. حضرت والا سنیں گے سنیں گے سنیں گے سنیں گے, میں نے ختم نہیں کیا. حضرت والا میں پوری شہادت نہیں پڑھ پاؤں گا, جملے سنیں گے, میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں جملے سن لیں. بس بھی ایک مرتبہ بی بی شام سے چلی, بیٹوں پہ گریا نہیں کیا, کربلا پہنچی چہلوں پہ, بیٹوں کی قبروں پہ نہیں گئے. اب مدینے واپس چلے گئے. حضرت میں دیکھے گا بی بی مدینے واپس چلے گئے, پہلے پہلے نانا کے روزے پہ گئے, بیٹوں کا کوئی تذکرہ نہیں کیا, پھر ماں کی قبر پہ گئے, بیٹوں کا تذکرہ نہیں کیا, بھائی کے گھر میں گئے, بیٹوں کا تذکرہ نہیں کیا. اب جناب عبداللہ ابن جعفر تیار نے بلا بھیجا کہ سجاد پھپھی سے کہو گھر واپس آ جائے. جناب زینب بھائی کے گھر سے اپنے گھر چلے. میرے تو دیکھیے گا اب جناب زینب گھر چلے, جب گھر چلی نا آخر ماں کا دل تھا, کب تک صبر کرتی. جیسے گھر پہنچی صحن میں دو تالا بازیں دیکھی, اٹھا کے سینے سے لگائے کہ آنے محمد میرے گھر میں دل نہ لگتا, میں جینا نہیں چاہتی, میرے شہر میرے پاس ہے. نہیں پڑھتا نہ ہو نہیں پڑھتا.
الا لعنه الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلب. بے ختم کر دیا میں نہیں پڑھتا. ہاتھوں کو بلند کیجئے گا, اب جو جو دعا مانگے نا قبول ہوگی. آئے پہ میرے طرف دیکھیے گا, ہاتھوں کو بلند کر کے ایک جملہ کہوں گا. پرورتگارا ماں تھی نا آپ, مسلے اٹھا کے سینے سے لگا رہے, اتنے میں نا اتنے میں جناب عبداللہ ابن جعفر تیار گھر آ گیا. میرے طرف دیکھیے گا بس, میرے طرف ہاتھوں کو بلند کر, بس بھائی ختم کر دیا, رک جائے رک جائے. جناب عبداللہ ابن جعفر تیار گھر میں آئے, جب جناب عبداللہ ابن جعفر تیار گھر میں آئے نا تو جناب عبداللہ نے جب دیکھا نا بی بی کو, کہا بی بی آپ میرے گھر میں کیوں آئی ہیں, میری زوجہ گھر میں نہیں ہے. جناب عبداللہ ابن جعفر تیار پہچان نہیں سکے, بی بی نے دونوں ہاتھ سر پہ رکھے, کہا عبداللہ آپ نے پہچانا نہیں, عبداللہ میں زینب ہوں, عبداللہ ہم لٹ گئے, ہم برباد ہو گئے, عبداللہ اور محمد مارے گئے. جناب عبداللہ نے نہ جانے کیا دیکھا, زمین پہ گر گئے, اٹھے پھر گر گئے. جب دوسری مرتبہ گرے نا تو جناب زینب نے سوال کیا, کہا عبداللہ کیا بات ہے, بیٹوں کی شہادت برداشت نہیں ہو رہی؟ کہا نہیں زینب, وہ دونوں حسین پہ قربان, میں ہوتا میں بھی قربان ہو جاتا. زینب میرے ایک سوال کا جواب دو. کہا عبداللہ کیا سوال ہے؟ کہا زینب یہ تمہاری کلائیوں پہ نشان کیسے ہو؟ یہ کلائیوں پہ نشان کیسے؟ کہا عبداللہ ہاتھوں میں رسیاں, بے مکنوں پہ چادر, شرابی کا دربار, شکوفے کا بازار. پروردگارا ان کی عزاداری قبول فرما. بارہویں امام کے ظہور میں تعجیل ہو, مولا شام کی حفاظت ہو, کسی کی دعا کو رد نہ کرنا, بعد میں سے